नमस्कार दोस्तों, आइए आप मेरे साथ और मैं आपको आज दिखाता हूँ कि आइए मेरे साथ बने रहिए। और आज ओबरा में क्या होता है, जो हमारे गांव के जो ओबरे होते थे, जो नीचे का जो घर होता था उसे जो ग्राउंड फ्लोर से बोलते, पहले वहाँ गायें रहती थी और ऊपर लोग रहते थे। पर अब जो है ज़्यादातर पंचायती सामान के लिए। और अगर मैं देखूँ तो देखो ये परात है और इसके नीचे जो है दो बड़े बड़े जो है जो बर्तन हैं जिनमें हम दाल वगैरह चावल वगैरह बनते हैं। और मैं कैमरामैन को बोलूँगा थोड़ा सा इधर और दिखाएँ, है ना, ज़रा आगे या फ्लैश चमका दें। और ये जो अंदर का दरवाज़ा तो बंद है, ताले की चाबी हमारे पास नहीं है, तो अभी हम कुछ नहीं कर सकते। और फिर ये जो टोकरी है, इसको हम जब भी लड़की मायके आती थी तो उसमें इसमें कुछ ना कुछ उसे दिया जाता था, रोटाने अरसे वगैरह और बहुत सारी चीज़ें। और ये बहुत बड़ा जो तवा आप होटलों में देखते हैं तो ये यहाँ रहता था। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि क्या होता था, गांव में कोई बाहर से हलवाई नहीं, गांव के लोग खुद ही मिलके खाना बनाते जब भी कोई प्रोग्राम होता था। और यहाँ पे बड़ा सा देखो, ये मैं आपको तीसरी या चौथा चूल्हा दिखा रहा हूँ। और एक चूल्हा ज़रूर रखते हैं लोग, ताकि जो भी आपको, क्योंकि धुएं का होता है तो कोई भी आप चूल्हा यूज कर सकते हैं अभी आजकल के उस हिसाब से। और यहाँ पर देखो, यहाँ पे बड़ी जो करछी जो है, मतलब सारा हलवाई का सामान जो आप जिसके लिए आप हलवाई, तो हर गाँव में आपको ये सामान देखो, यहाँ पर ये हलवा के लिए ये है और वो पूरी के लिए था। और यहाँ पे जो है एक कढ़ाइयाँ हैं। और इधर मैं दिखाता हूँ कि यहाँ पे अंगीठी भी रखी है। तो सारी व्यवस्थाएं हैं और गांव में सारा जो है इस तरह से मिलजुल के काम चलता था। और ये जो छत की हाइट थोड़ा कम है, आप अगर देख पा रहे हो, मैं हैप्पी को अगर अगर उठा दूँ तो उसका सिर लग जाएगा। ये देखो मैं पूरे हाथ नहीं फैला पा रहा हूँ इसमें। और चलो मैं हैप्पी को उठाता हूँ तो देखो मैं हैप्पी को पूरा नहीं उठा पा रहा हूँ, नहीं तो उसका सिर लग जाएगा। हैप्पी ज़रा हाथ आपका करो, तो हैप्पी भी डर रही है तो इसका पूरा हाथ नहीं आ पा रहा है। तो यहाँ पे ये इनकी हाइट छोटी होती थी, वैसे तो गांव के लोग छोटे ही होते थे ज़्यादातर हाइट के, पर कुछ लोग तो यहाँ पे, लेकिन जो ओबरे होते थे छोटे बनाते थे। और जब इन पे आप जाते हो तो आपको सिर झुका के अंदर और बाहर जाना पड़ता है। तो ऐसा ही होते हैं हमारे ओबरे। और यहाँ पे भी देखो एक चूल्हा हमने यहाँ पे भी है। और ये एक जो है जो बांस का, तो हम जब छोटे थे तो इसको तो दूरबीन की तरह हम इस्तेमाल करते थे। तो ये एक बांस का जो है, जो ये बहुत बचपन में खेलने के लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो एक चेयर रहती थी उस साल में, तो ये स्पेशल जवाई के लिए चेयर रहती थी, सम्मान के लिए। और देखो यहाँ पंखा लगा है और ये देखिए दूध पिया जा रहा है। जो दूध है ये कहाँ से है, ये ऐसा नहीं कि थैली का दूध है, ये है, ये जो है दूध जो हमें मिला है। ये जब क्या होता है, जब गांव में कोई भी किसी भी जैसे लड़की आती है तो उसका दामाद आता है, लोग गांव के जो लोग होते हैं जिनकी गाय होती है वो खुद देते हैं कि भाई जवाई के लिए स्पेशल प्योर दूध है ना। तो ये एकदम प्योर दूध है, इसका मजा अलग है। और इसको जो है चेयर में बैठ के पंखे की हवा, है ना, जबकि हमारे यहाँ पे देखो, लेकिन स्पेशल जो है स्पेशल गेस्टों के लिए लगा रहता है। तो इसका मजा जो है देखो, मैं टेस्ट करके बताता हूँ। हाँ हाँ, जन्नत। बहुत बहुत धन्यवाद।